بسم الله الرحمن الرحيم أمثلة التحريف المعنوي فمن جملة ذلك أن الله تعالى قد بين الفرق بين المتدين الفاسق والكافر الجاحد في كل ملة وتوعد الكافر بالخلود في النار والعذاب الأليم وجوز خروج الفاسق من النار بشفاعة الأنبياء وصرح بذلك في كل ديانة باسم المتدين بتلك الديانة فأثبت ذلك في التوراة لليهود والعبريين وفي الإنجيل للنصرانيين وفي القرآن العظيم للمسلمين ومناط الحكم هو الإيمان بالله واليوم الآخر والإيمان بالنبي الذي بعث إليه والانقياد له والعمل بشرائع ملته والاجتناب عن نواهيها لا تخصيص الحكم بفرقة من الفرق لذاتها ولكن اليهود زعموا أن كل من كان يهوديا أو عبريا فهو من أهل الجنة وتخلصه شفاعة الأنبياء من العذاب ولا يمكث في النار إلا أيام معدودات وإن لم يتحقق ذلك المناط ولم يكن إيمانه بالله تعالى على الوجه الصحيح ولم يدرك حظا من الإيمان بالآخرة ورسالة النبي المبعوث إليه وهذا خطأ صرف وجهل محض وقد كشف القرآن العظيم هذه الشبهة على أتم من وجه لما أنه كان مهيمنا على الكتب السابقة مبينا لمواضع الإشكال فيها فقال تعالى بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أمثلة التحريف المعنوي تحريف معنوي كمثال فمن جملة ذلك تحريف معنوي ميسي ایک یہ ہے ان اللہ تعالی قد بین الفرق بین المتدین الفاسق کہ اللہ تعالی نے فرق بیان کیا ہے المتدین دین کی تصدیق کرنے والے فاسق اور دین کا انکار کرنے والے کافر کے درمیان ان اللہ تعالی قد بین الفرق اللہ تعالیٰ نے فرق بیان کیا ہے المتدین کا ترجمہ کریں گے دین کی تصدیق کرنے والا اور الجاحد دین کا انکار کرنے والا جو اللہ تعالیٰ نے فرق بیان کیا دین کی تصدیق کرنے والے فاسق اور دین کا انکار کرنے والے کافر کے درمیان فی کل ملہ ہر مذہب میں وتوعد الکافر بالخلود فی النار توعد باب تفاعل اس کے معنی آتے ہیں ڈرانا دھمکی دینا اور اللہ تعالیٰ نے دھمکی دی کافر کو جہنم میں ہمیشہ رہنے کی والعذاب العلیم اور دردناک عذاب کی وجوز جوز یجوز تجویز ان کے معنی آتے ہیں جائز ٹھہرانا اور جائز ٹھہرایا فاسق کے جہنم سے نکلنے کو بھی شفاعت الانبیاء انبیاء علیہ السلام کی شفاعت سے وصرح بذلك فی کل دیانت باسم المتدین بتلک الدیانت اور اللہ تعالیٰ نے اس حکم کو بیان کیا وصرح بذلك اللہ تعالیٰ نے اس حکم کو بیان کیا اس حکم کی صراحت کی فی کل دیانت باسم المتدین بتلک الدیانت فی کل دیانہ ہر مذہب میں بھی اسم المتدینی بتلک دیانہ بتلک دیانہ کا ترجمہ یہاں پر ہم پہلے کریں گے اس دین کے ماننے والے المتدین ماننے والے کے نام سے اور اللہ تعالیٰ نے یہ حکم بیان کیا صرح بذلک یہ حکم اللہ نے بیان کیا ہر مذہب میں اس دین یا اس مذہب کے ماننے والے کے نام سے فأثبت ذلك في التوراة لليهود
चुनांचे अल्लाह ने यह हुक्म साबित किया तौरात में यहूदियों के लिए और इब्रियों के लिए और इंजील में नसरानियों के लिए, वफ़िल क़ुरान अज़ीम लिलमुस्लिमीना और क़ुरान अज़ीम में मुसलमानों के लिए, व मनातुल हुक्म और हुक्म की इल्लत, वो अल्लाह पर आखिरत के दिन पर और नबी पर जो उनकी तरफ मबऊस किए गए उन पर ईमान लाना है, और हुक्म की इल्लत वो अल्लाह पर ईमान लाना, आखिरत के दिन पर ईमान लाना और उस नबी पर ईमान लाना जो उनकी तरफ मबऊस किए गए, वल इनकियाद लहू और उस नबी की इताअत करना, इनकादा इनकादु इनकियादन के माना आते हैं इताअत करना, वल अमलु बिशराई मिल्लती ही और उस नबी की मिल्लत के शरीयत के अहकामात पर अमल करना। मिल्लत बमाना शरीयत और शराय बमाना अहकाम, उस नबी की शरीयत के अहकामात पर अमल करना। वल इज्तिनाबु अन नवाहीहा और नवाहियात से परहेज़ करना। ला तख़सीसुल हुक्म बिफ़िरक़तिन मिनल फ़िरक़ लिज़ातिहा, बिज़ात हुक्म ख़ास नहीं फ़िरक़ों में से किसी भी फ़िरक़े के साथ। वलाकिन्नल यहूद, लेकिन यहूदियों का ख़याल यह है कि जो शख्स यहूदी होगा। वलाकिन्नल यहूद ज़ामू अन्न कुल्ल मन कान यहूदियन अव इब्रियन फ़हुव मिन अहलिल जन्नत, लेकिन यहूदियों ने यह ख़याल किया कि हर वो शख्स जो यहूदी होगा या इब्री होगा तो वो अहले जन्नत में से है। वतुख़ल्लिसुहु शफ़ातुल अम्बियाई मिनल अज़ाबी, और अम्बिया अलैहिस्सलाम की शफ़ात उसको अज़ाब से निजात दिलाएगी। खल्लसा युखल्लिस तख़लीसन के माना छुड़वा देना, छुटकारा दिला देना, निजात दिलाना, और अम्बिया की शफ़ात उसको अज़ाब से निजात दिलाएगी। वला यमकुसु फिन्नारी इल्ला अय्याम मादूदात, और वो चंद दिन ही जहन्नम में ठहरेगा। व इन लम यतहक्कक ज़ालिकल मनात, अगरचे ये इल्लत उसके अंदर ना पाई जाए, ये इल्लत मुतहक्कक ना हो। वलम यकुन ईमानुहु बिल्लाहि तआला अलल वजह सहीह, और अल्लाह ताला पर उसका ईमान ना हो सही तरीक़े से। वलम युद्रिक हज़्ज़ मिनल ईमान बिल आखिरति व रिसालति नबी अल मबऊस इलैहिम, और उसने ना पाया हो कुछ हिस्सा। वलम युद्रिक हज़्ज़न, उसने कुछ हिस्सा ना पाया हो आखिरत पर ईमान में से और नबी की रिसालत पर ईमान में से। अलमबूस इलैहिम, जो नबी उनकी तरफ भेजे गए। वहदा खता उन सरफ उन वजहल महज़, ये सरासर गलत सरफ खता उन सरफ उन सरासर गलत वजहल महज़ और ख़ालिस जहालत है। वक़द कशफ़ल क़ुरान अज़ीम हाज़िह शुबहता अला अतम्मी वजहिन, क़ुरान अज़ीम ने वाज़ह किया, कशफा वाशकाफ किया, वाज़ह किया है इस शुबहे को, अला वजह अतम मुकम्मल तरीक़े से। लिमा अन्नहु काना मुहैमिनन अलल कुतुब अस्साबिका, इस वजह से कि क़ुरान करीम मुहाफिज़ है। मुहैमिन बमाना मुहाफिज़, हई मना अला के माना आते हैं निगहदाश्त करना, निगहबानी करना, मुहाफ़ज़त करना, इसलिए कि क़ुरान करीम मुहाफिज़ है कुतुब साबिका का। मुबीनन लिमवाज़िअल इश्काली फ़ीहा, और वाज़ह करने वाला है, मुबीनन बयान करने वाला है, वाज़ह करने वाला है काबिल शुबा चीज़ों को। लिमवाज़िअल इश्काली, काबिल शुबा मवाक़े को। फ़क़ाल ताला, अल्लाह ताला ने फ़रमाया, बला मन कसब सय्यतन व अहातत बिही ख़तीअतु फ़ौलाइका असहाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून, क्यों नहीं, बला क्यों नहीं, जिसने गुनाह किया, व अहातत बिही ख़तीअतु और उसके गुनाह ने उसको घेर लिया, फ़ौलाइका असहाबुन नार, तो वो लोग जहन्नमी हैं, हुम फ़ीहा ख़ालिदून, और वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। ये शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने तहरीफ़ मानवी की पहली मिसाल यहाँ पर इस इबारत में ये पेश की है। यहूदी जो थे वो
तौरात के अंदर उन्होंने तहरीफ मानवी कर रखी थी। तहरीफ लफ्जी के तो शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह कायल ही नहीं हैं, लेकिन तहरीफ मानवी चूँकि मानते हैं तो तहरीफ मानवी ही की शाह साहब ने मिसालें बयान की हैं। पहली मिसाल शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने तहरीफ मानवी की ये दी है कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने काफिर और फासिक के दरमियान में एक फ़र्क बयान किया है, और वो फ़र्क ये बयान किया है कि जो फासिक है यानी मुसलमान है और गुनाहों का इर्तिकाब करने वाला है, तो ऐसा मुसलमान जो गुनाहों का मुर्तकिब हो जिसको फासिक हम कहते हैं, वो हमेशा हमेशा दोज़ख में नहीं रहेगा, बल्कि कुछ दिन उसको सज़ा दी जाएगी दोज़ख में, और फिर वो अम्बिया अलैहिस्सलाम की शफ़ात से दोज़ख से निकाल करके जन्नत में पहुंचा दिया जाएगा। एक है काफिर यानी दीन और मज़हब का इनकार करने वाला, इसके लिए फ़ैसला ये फरमाया है अल्लाह ने कि हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। तो अल्लाह का ये फ़ैसला है कि मोमिन फासिक जो है वो हमेशा दोज़ख में नहीं रहेगा, बल्कि अम्बिया की शफ़ात से उसको निकाला जाएगा दोज़ख से, और काफिर जो है यानी किसी भी दीन या मज़हब का इनकार करने वाला, वो हमेशा हमेशा दोज़ख में रहेगा। और अल्लाह ताला ने जब ये उसूल बयान किया है तो हर मज़हब और मिल्लत में गुनहगार का तज़किरा अल्लाह ने किया और उसका हुक्म बयान किया। ये जो हुक्म है ये ख़ास मुसलमानों के लिए अल्लाह ने बयान नहीं किया है, बल्कि हर मज़हब और मिल्लत में गुनहगार मोमिन का यही हुक्म बयान किया, और ये हुक्म बयान करते हुए अल्लाह ने फिर उस मज़हब के पैरोकार का जो मखसूस नाम हो सकता है, उस मज़हब के मानने वाले का जो मखसूस नाम दिया गया है, उसी नाम से उसको वहाँ पर ज़िक्र किया गया है। मिसाल के तौर पर जब अल्लाह ने ये जो हुक्म है कि गुनहगार मुसलमान को दोज़ख से निकाला जाएगा और काफिर को नहीं निकाला जाएगा, ये तौरात के अंदर जब ये हुक्म अल्लाह ने बयान किया तो वहाँ पर तौरात में यहूद के लिए यह हुक्म बयान किया है और इबरी के लिए यह हुक्म बयान किया है। इबरी और यहूद इन दोनों में थोड़ा सा फ़र्क है, मिसदाक के अतबार से तो दोनों एक ही हैं बिल्कुल। इबरी भी उसी को कहा जाता है यहूदी को, और इसराइल भी यहूदी को ही कहा जाता है, लेकिन ये थोड़ा सा फ़र्क क्या हुआ कि यहूद जो है ये तो अपने आप को इसराइल यानी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करते हैं, तो इनको इसराइली कह देते हैं, और दूसरे कुछ लोग जो है वो आबिर की तरफ मंसूब करते हैं। आबिर ये यहूद के जद्द आला थे, तो इस वजह से कुछ लोग आबिर की तरफ मंसूब करके अपने आप को इबरी कह देते हैं, और कुछ लोग हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की तरफ नस्बत करते हुए इसराइली कहते हैं यहूदी। तो बहरहाल ये जो है दोनों एक ही चीज़ हैं, इसराइल यहूद या इबरी। तो तौरात में जब अल्लाह ने यह हुक्म बयान किया है कि काफिर हमेशा हमेशा दोज़ख में रहेगा और मुसलमान गुनहगार को दोज़ख से निकाला जाएगा, तो तौरात में यह हुक्म यहूद के लिए बयान किया गया, और इंजील में नसारा के लिए यह हुक्म बयान किया, और कुरान करीम में अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए बयान किया है। इससे बात वाज़ेह हुई कि दाइमी जहन्नम में रहना या जहन्नम से खुलासी, ये किसी फ़िरक़े या किसी ख़ास मिल्लत के साथ में नहीं है, किसी ख़ास कौम के साथ नहीं है। अल्लाह ताला का तो एक उसूल है, जिसने दीन का इनकार किया वो किसी भी मिल्लत में रहा हो, दीन का इनकार करने वाला किसी भी कौम में रहा हो, वो हमेशा हमेशा दोज़ख में रहेगा, और मुसलमान फासिक वो किसी भी कौम का हो, किसी भी नबी पर ईमान लाने वाला हो, वो हमेशा हमेशा दोज़ख में नहीं रहेगा। ये अल्लाह ताला का एक उसूल। यहूदियों ने इसके अंदर तहरीफ क्या की, यहूदियों ने तहरीफ ये की कि यहूदियों ने यह दावा किया है कि जो यहूदी होगा या जो इबरी होगा वो कभी भी हमेशा हमेशा दोज़ख में नहीं रहेगा, अम्बिया अलैहिस्सलाम की शफ़ात उसको ज़रूर हासिल होगी, चाहे वो आखिरत के दिन पर यकीन रखता हो या न रखता हो, अल्लाह ताला पर उसका ईमान हो या ना हो, अपने ज़माने के नबी को वो मानता हो या ना मानता हो, हर सूरत में उसको दायमी दोज़ख से निजात मिलेगी। तो अल्लाह ने जो एक उसूल बयान किया था, यहूदियों ने उसके अंदर तहरीफ की और उसको उमूम से उसका जो खसूस था
एक उसूल का कि जो अल्लाह पर ईमान लाएगा अगरचे वो काफिर अगरचे वो फासिक है यानी गुनहगार है लेकिन अल्लाह हमेशा दोजख में नहीं रहने देगा। इन्होंने उसको कर दिया सारे यहूदियों के लिए कि यहूदियों के लिए तो ये हुक्म आम है वो चाहे अल्लाह पर ईमान लाए या ना लाए वो आखिरत पर ईमान रखती हों या ना रखते हों किसी नबी की इताअत करते हो या ना करते हो। और जाहिर बात है ये जो चीज़ है ये खालिस उनकी जहालत थी और ये गलत फहमी थी उनकी। तो कुरान करीम ने फिर इसका रद्द किया है और कुरान करीम ने इस चीज़ को वाज़े किया है। चुनाचे कुरान करीम की आयत है भला मन का सब सैयतम व अहातत बिही खतीअतु फौलाएगा असहाबुन नार हुम फीहा खालिदून। कुरान करीम ने यहाँ भी एक उसूल बयान कर दिया कि जिस शख्स ने बुराई की है गुनाह किए हैं और गुनाहों ने उसका इहाता कर लिया तो वो लोग जहन्नमी है और हमेशा हमेशा रहेंगे। मतलब ये कि जो अल्लाह को इनकार करने वाला है अल्लाह का मानने वाला नहीं है अपने ज़माने के रसूल या नबी को तस्लीम नहीं करता है तो फिर वो आदमी हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। वो यहूदी हो वो नसरानी हो या नबी अलैहिस्सलाम का उम्मती हो कोई भी हो लेकिन उसको जन्नत नसीब नहीं होगी अंबिया की शफात उसको हासिल नहीं होगी। तो कुरान करीम चूँकि दीगर साबिका किताबों का मुहाफिज है निगहबान है और काबिल इश्तिबा जो बातें होती है उनकी मुकम्मल वजाहत करता है इसलिए कुरान करीम ने यहूद के इस दावे की भी वजाहत की और यहूद के इस दावे की तरदीद की। यहूद का ये जो दावा है ये अक़ल से पैदल शख्स की बात है और ये सरासर गलत है और खालिस जहालत की बात है। कुरान करीम का जो उसूल है नबी अलैहि अल्लाह ताला ने जो उसूल बयान कर दिया है कि काफिर हमेशा दोजख में रहेगा और फासिक मोमिन जो है वो हमेशा दोजख में नहीं रहेगा ये उसूल अपनी जगह पर है। और यहूदियों ने जो तहरीफ की थी कि यहूदी हमेशा हमेशा नहीं रहेंगे दोजख में बल्कि यहूदियों को निकाला जाएगा वो चाहे काफिर हो चाहे मोमिन हो तो कुरान करीम ने इस आयत के ज़रिए बला मन का सब सैयतम व अहातत बिही खतीअतु उस शुबे को दूर कर दिया है और उस इश्काल को दूर कर दिया है। ये शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने तहरीफ मानवी की पहली मिसाल।